फैन जी ते अपनी लुक है यार इनके लोगो तो भी ते लैड ला चेंज होंदी ना डिस्प्ले ते तो कर अभी तक वो सिंक नहीं हुआ। नहीं आर्मी ग्रेड से होना आर्मी है ग्रेड इंस्टॉल हो रहा है। अच्छा क्योंकि वो आर्मी website- ग्रेड उससे है ना। अहमद ਉਹਨੂੰ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੋਂ ਕਰ ਲੈਣਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਉਧਰ ਜਲਦੀ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸੀ ਇਹਦੇ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਇਹਦੀ ਬਜਾਏ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੀ ਲੈਵਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀ ਮਿਲਦੀ ਜੁਲਦੀ ਵੈਸੇ ਉਸਨੇ ਵੀ ਕਰਵਾਈ ਹੈ ਵਿਜੇਮ ਸ਼ਾਨ पर नहीं होता मजा नहीं है वो उसने से ये फैंसी लगाई थी। है ज्यादा मजा है ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਵਾਲੇ वैसे नहीं 3 रिवर्सेबल ब्लेड हैं और एक रिवर्सेबल ब्लेड मेरा बच गया ना अभी। हाँ हाँ जी क्या भाईजान ये कूलर ही किसी के पास नहीं था इसीलिए वाला। नीचे की लग गया अच्छी वीडियो कौन बनाता है? अहमद अच्छी वीडियो मंसूर भाई ओ नहीं मंसूर भाई भी नहीं बनाते अच्छी तो फिर मैंने नहीं बनाया। अपने सिस्टम की वीडियो इसके भी तुम्हारे पैसे ਰਹਿਮਾ ਸਿੰਘ ਹੋਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਕੂਲਰ ਹੋਣਾ ਤੇ ਬੋर्ड भी होना है यार ये वीडियो बनाकर पैसे पूरे हो जाए फिर सिस्टम आपको तो दे दो पैसे मत दो। चला के लेके चल रहा है यूएसबी से लगा के देखो चल रहा हूँ टेंशन ना ले होगा चल रहा ही इसी होगा चक्कर में 6 महीने गुजर गए। चल रहा होगा ट्रस्ट चल रहा हूँ अभी थोड़ी देर पहले चल रहा था अभी भी चल रहा हूँ इसका डब्बा शब्बा तो मेरे पास है ना। इसका भी इसका वो तो नहीं किया था ना डांगा झोंका तो ऐसे ही चलता था।